व्यूवर्स अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और मैं आपके साथ हाजिर हूँ आज एक नई रेसिपी के साथ जिसका नाम है स्पेशल ज़ीरा चिकन। जैसा कि आप जानते हैं आजकल चिकन बहुत शौक़ से खाया जाता है। इस रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान है। चिकन से हड्डियाँ मजबूत होती हैं। चिकन पट्ठों को भी मजबूत बनाती है, भूख को बढ़ाती है, बच्चों को ताकतवर बनाने में मदद देती है, मुदाफ़ती कल्ब की सेहत को एतदाल में रखती है। अज्जा: चिकन 1 किलो, प्याज 3 अदद, अदरक 1 छोटी गांठ, घी 3 चटांग, दही आधा पाव, स्याह ज़ीरा 2 तोला, सफ़ेद ज़ीरा 3 तोला, पिसा हुआ खुश्क धनिया 3 चुटकी, काली मिर्च 6 अदद, लहसुन 9 जवे, लौंग 6 अदद, दालचीनी 1 छोटा टुकड़ा, बड़ी इलायची 3 अदद, छोटी इलायची 5 अदद, ज़ुफ़रान थोड़ी सी, टमाटर 1 अदद, सिरका थोड़ा सा, नमक हस्बे ज़रूरत। स्पेशल ज़ीरा चिकन बनाने की तरकीब: सबसे पहले मुर्ग के गोश्त के मुनासिब साइज़ के पार्चे बनाकर उन्हें चंद घंटे तक किसी ठंडी जगह में रहने दें। प्याज लच्छों की शक्ल में काट लीजिए। टमाटर, अदरक, लहसुन, लाल मिर्च और स्याह ज़ीरा, खुश्क धनिया, काली मिर्च और इलायचियों को बारीक पीसकर इनका मसाला तैयार कर लीजिए। आप घी गरम करके इसमें प्याज के लच्छे लाल करके निकाल लीजिए और मुर्ग के पाचे, साबित लौंग और दालचीनी डालकर हल्की आंच पर लाल कर लीजिए। फिर दही डालकर भूनिए। चंद मिनट तक भूनने के बाद पिसा हुआ मसाला भी डाल दें। छने हुए प्याज के लाल किए हुए और लच्छे पीस कर मिला दीजिए। गोश्त भुन जाए तो उसमें पानी मुनासिब मिक़दार में डालकर उसे गला लीजिए। हस्बे पसंद शोरबा रख दीजिए। छोटी इलायचियाँ, सिरका और ज़ुफ़रान पीस कर डालने के बाद तनावल फरमाइए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए बटन को क्लिक करें ताकि आपको नई वीडियो हमारी जल्द अज जल्द मिल सके।